बहुत लोगों ने पूछ लिया भाई कि S23 खरीदे या फिर S24। कोशिश करता हूं एक्सप्लेन करने की। देखो प्रैक्टिकली बताऊं तो सीरियसली S24 की डिस्प्ले बहुत ज्यादा ब्राइट है। S23 में 1750 निट्स है और सीधा S24 में 2600 निट्स कर दिया है, तो डायरेक्ट सनलाइट में बहुत अच्छा दिखता है S24। S23 की जो डिस्प्ले है वो 48 से 120 हर्ट्ज जाती थी, बट जो S24 है ये जो है प्रॉपर LTPO पैनल है, 1 से लेके 120 हर्ट्ज तक जाता है। सेकंड सबसे वाइल्ड क्लेम तो ये है कि S24 को 7 साल के मेजर सॉफ्टवेयर अपडेट और 7 साल के सिक्योरिटी पैच अपडेट मिलेंगे, जो कि S23 में 5 साल है, तो एक बड़ा डिफरेंस है ये। ऊपर से S24 में AI फीचर्स लाइफ चेंजिंग एक्चुअली में है। देखो डिजाइन में चेंजेस है, मेरे अकॉर्डिंग S24 ज्यादा प्रीमियम फील होता है।